दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं ट्यूब नेशन हिंदी यूट्यूब चैनल। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, लेकिन दोस्तों केरला में हालात ठीक नहीं हैं। केरला के जो मूल निवासी हैं, केरला के जो रहने वाले हैं, वो बाढ़ से पीड़ित हैं। तो आज मैं आपको उसी के विषय में कुछ बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ केरला में, कुछ आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं केरला में किस तरीके से बाढ़ आई हुई है और आप सभी को पता है कि वहाँ पे कितने ज़्यादा लोग जो है उनकी डेथ हो गई है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, होम मिनिस्ट्री रिलीज़ कर दिया 320 करोड़ केरला के लिए। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये है कि वहाँ के लोगों की हेल्प की जाए। तो दोस्तों मैं चलता हूँ, आपको बताता हूँ कि कैसे आप जो है हेल्प कर सकते हैं केरला गवर्नमेंट को और वहाँ के लोगों को। जी हाँ दोस्तों, आप ये कुछ फ़ोटोज़ भी देख सकते हैं। इन फ़ोटो में देखिए, यहाँ पे बहुत सारे जो सिख समुदाय के लोग हैं वो यहाँ पे लंगर लगाने पहुँच गए हैं। लेकिन आज बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ पे वो डोनेट करना चाहते हैं, लेकिन उनको पता नहीं है। तो दोस्तों आप भी, जो केरला के लोग हैं उनकी आप हेल्प कर सकते हैं, जो बाढ़ पीड़ित हैं उन लोगों की आप हेल्प कर सकते हैं। तो चलिए बताता हूँ आपको। दोस्तों बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको जाना है पेटीएम में। पेटीएम सभी के पास में होगा, तो मैं पेटीएम पे क्लिक करता हूँ। और पेटीएम में जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा केरला फ्लड डोनेट। दोस्तों यहाँ से आप जो है पैसा डोनेट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए यहाँ से मैं डोनेट करता हूँ। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और ये देखिए दोस्तों, दो चीज़ यहाँ पे खुल के आ जाती है। कर्नाटका सीएम सेकंड वाला आपको सेकंड पे दोस्तों करना है, ठीक है। केरला सीएम, ठीक है। तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं अपना नाम जो है डाल देता हूँ दोस्तों। और ये मैं अपना नाम यहाँ पे डाल दिया और मैं यहाँ पे दोस्तों कुछ अमाउंट जो है वहाँ पे 50 रुपये, मैं यहाँ पे 20 रुपये यहाँ पे मैं कर देता हूँ मैं डोनेट, ठीक है दोस्तों। तो प्रोसीड पे मैंने क्लिक कर लिया है। दोस्तों आप 1 रुपये से लेकर के आपके पास जितना आपके पास हो आप उतना यहाँ से कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं यहाँ पे 20 रुपये का डोनेट कर रहा हूँ। अगर आपके पास और ज़्यादा तो आप और ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। क्योंकि एक रुपये से ही जो है बूंदों से ही घड़ा बढ़ता है। तो आप अगर 1 रुपये करेंगे, 5 रुपये करेंगे, 20 रुपये करेंगे, 50 रुपये करेंगे, तो भी लोगों की हेल्प होगी। तो दोस्तों मैंने 20 रुपये यहाँ पर मैं चल रहा हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने 20 रुपये का यहाँ पे डोनेशन कर दिया है और ये सीधे केरला गवर्नमेंट के पास चला गया है। मतलब मेरी तरफ से ये हेल्प हो गई केरला के निवासी लोग हैं जो बाढ़ पीड़ित हैं। दोस्तों अगर आप भी जो है मदद करना चाहते हैं तो आप लोग भी इस पेटीएम ऐप के थ्रू केरला के जो लोग हैं, जो बाढ़ पीड़ित लोग हैं, आप उनकी मदद कर सकते हैं और आपको मदद करना चाहिए। क्योंकि ये देखिए आप कुछ फ़ोटोज़ यहाँ पर जो सिख समुदाय के लोग हैं जिनकी जनसंख्या सिर्फ 2% है, अगर वो वहाँ पे लंगर लगा सकते हैं तो हम लोग केरला के जो लोग हैं जो बाढ़ पीड़ित हैं उनकी मदद क्यों नहीं कर सकते। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग भी मदद करिए और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी पता चले और जो लोग डोनेट करना चाहते हैं वो डोनेट कर सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।